اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين محمد وآله وأصحابه أجمعين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وعلم آدم الأسماء كلها ثم عرضهم على الملائكة وقال أنبئوني بأسماء هؤلاء إن كنتم صادقين قالوا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم صدق الله مولانا العظيم. بزرگان محترم آپ کو اور ہم کو پتہ ہے کہ اس وقت مدرسوں کے اور اسکولوں کے کھلنے کا زمانہ ہے. ہمیں اور آپ کو پتہ ہونا چاہیے کہ ہماری یہ اولاد جس کے لیے ہم تڑپتے ہیں، جس کو دیکھنے سے ہماری آنکھوں کو ٹھنڈک نصیب ہوتی ہے کہ کیا ہم اپنی اولاد کو ایسے ہی جانے دے دیں، ایسے ہی چھوڑ دیں، یا ان کے لیے صرف ہم روتے رہیں، بلکتے رہیں، تڑپتے رہیں لیکن تعلیم کا انتظام ہم نہ کریں تو ایک اچھے ماں باپ کہلائیں گے؟ اگر باپ کا سایہ نہ ہو، صرف ماں ہو تو کیا بہترین ماں کہلائے گی؟ یہ سارے سوالات ہمارے ذہنوں میں اس وقت گونج رہے ہیں. اسی وجہ سے میں نے مناسب سمجھا کہ کچھ باتیں قرآن مجید اور حدیث کی روشنی میں آپ کی خدمت میں عرض کرنے کی سعادت حاصل کروں. اللہ رب ذوالجلال نے حضرت آدم علیہ الصلوۃ والسلام کو پیدا فرمایا اور اللہ رب ذوالجلال نے حضرت آدم علیہ الصلوۃ والسلام کو سکھایا، تعلیم عطا فرمائی. رب معلم ہے اور حضرت ابراہیم آپ کے شاگرد بن گئے، مطلب یہ ہے کہ اللہ نے علم کو منتقل کیا، یہ مطلب ہے. یہ نہیں کہ وہاں بھی کوئی درسگاہ ہو گئی تھی کہ حضرت آدم جا کے بیٹھ گئے، جیسے صفہ میں ہوا کرتا تھا کہ اللہ کے رسول علیہ السلام کے سامنے غریب حضرات صحابہ بیٹھتے اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم درس دیتے، حضرات صحابہ قرآن کو سمجھتے اور آپ کی زندگی کو سمجھتے کہ حضرت آدم علیہ السلام نے بھی اللہ کی بارگاہ میں اسی طرح درس میں بیٹھ گئے، یہ مطلب نہیں ہے. بلکہ اللہ رب ذوالجلال نے حضرت آدم علیہ السلام کو کن فیکن کے ذریعے علم عطا فرما دیا. وعلم آدم الاسماء کلہا، اللہ رب ذوالجلال نے حضرت آدم علیہ الصلوۃ والسلام کو تمام چیزوں کا علم عطا فرمایا. وعلم آدم الاسماء کلہا ثم عرضہم علی الملائکہ، پھر فرشتوں کی خدمت میں پیش کیا، فرشتوں کے سامنے پیش کیا، اس لیے کہ فرشتے نورانی مخلوق تھے، اللہ کی ایسی عبادت کرتے کہ پلک جھپکنے کے برابر بھی اللہ کی نافرمانی ان کے اندر آئی ہی نہیں. اللہ رب ذوالجلال نے حضرت آدم علیہ الصلوۃ والسلام کو علم عطا فرمایا ساری چیزوں کا. اب یہ ہمارے اس دور میں یہ دینی علم اور یہ دنیاوی علم، جی ہاں، ہم یہ سوچتے ہیں کہ اگر قرآن کا علم ہم نے حاصل کیا، حدیث کا علم ہم نے حاصل کیا، فقہ کا علم ہم نے حاصل کیا، ادب ہم نے پڑھا اور اسی طرح صرف و نحو ہم نے پڑھا تو یہ دینی علم ہے، اور اگر ہم یہاں آ کے حساب پڑھتے ہیں، سائنس پڑھتے ہیں اور یہ بی سی ڈی کا علم حاصل کرتے ہیں تو ہم نے اسے دنیاوی علم کی یعنی تعبیر کر لی اور اسے ہم نے دنیاوی علم سمجھنا شروع کر دیا. ذرا میں یہاں آپ کو وضاحت کے ساتھ کچھ باتیں رکھنا چاہوں گا، اسے سمجھ کر جائیے اور دوسروں کو بھی سمجھانے کی کوشش کیجیے.
अल्लाह रब्बे जुल्जलाल ने हजरत आदम अलैहि सलाम को किस बात का इल्म दिया, किन चीजों का इल्म अता फरमाया? सारी चीजें, जो भी चीजें होती हैं, उन सारी चीजों का इल्म अल्लाह ने हजरत आदम अलैहि सलाम को अता फरमाया। इसीलिए आप देखेंगे ये जितने अतिब्बा हैं, जितने हुकमा हैं, आप उनके नाम अगर देखेंगे तो ये सब हजरत उलमा नहीं थे, ये हकीम थे, मुसलमान थे, ये तबीब थे, मुसलमान थे। तबीब किसे कहते हैं? डॉक्टर को कहते हैं। डॉक्टर वो होता था कि नब्ज देह के अंदर खून किस तरह से बह रहा है, खून पतला है या खून मोटा हो गया है, ये खून का बहाव किस तरह से है, कि इसकी वजह से दिल के अंदर कोई बीमारी तो नहीं है, कि किडनी बराबर तरीके से फंक्शन नहीं कर रही है, या ये है कि इसे कोई और बीमारी है। हकीम देख के, तबीब देख के समझ जाता था कि क्या बीमारी है, क्या परेशानी है, और एक नुस्खा देता कि फला जड़ी बूटी की चीज़ें वो आप इस्तेमाल करते हैं तो ये बीमारी आपकी दूर हो जाएगी, अगर ये जड़ी बूटी आप इस्तेमाल करेंगे तो आपकी ये बीमारी दूर हो जाएगी। लेकिन क्या करें, मगरबी जो तहजीब थी, उन्होंने देखा कि हर फील्ड में मुसलमान आगे बढ़ रहे हैं। उन्होंने कहा कि भाई ये आपका इल्म है, इसमें आप दस्तरत हासिल करें, आप मुफ्ती बने, आप आलिम बने, ये सारी चीज़ें छोड़ दें, इसे पढ़ने की ज़रूरत नहीं है। अंग्रेज़ों ने जहाँ हर चीज़ में तफरीक करने की कोशिश की, वहीं इल्म में भी तफरीक कर दिया। मुसलमान इसे सीखने की ज़रूरत नहीं है, सिर्फ ये कुरान पढ़ लें, ये हदीस पढ़ लें, ये बस इसमें माहिर हो जाएं काफ़ी हो जाएगा, इसमें ज़्यादा टेक्नोलॉजी में आगे बढ़ने की ज़रूरत नहीं है। लैब में और इसी तरह दौरे जदीद की तमाम चीज़ों से आरास्ता होने की ज़रूरत नहीं है, ये इनकी फील्ड नहीं है। अंग्रेज़ों की चाल में हमने भी गोया के अपने आप को फंसा लिया और सोचने लगे कि ये इल्म दीनी इल्म है, ये इल्म दुनियावी इल्म है। हमारे ये जितने भी अतिब्बा गुजरे हैं, जितने भी हुक्मा गुजरे हैं, क्या इनको कुरान का इल्म नहीं था, क्या इनको हदीस का इल्म नहीं था? याद रखें, तलबुल इल्म फरीजतुन अला कुल्ली मुस्लिम व मुस्लिमा। मेरे नबी ने फरमाया कि हर मुसलमान पे इल्म का हासिल करना, चाहे मर्द हो चाहे औरत हो, फर्ज है। ये फर्ज क्या है, कितना इल्म हासिल करना फर्ज है? जी हाँ, ये इल्म हर एक मुसलमान को जानना जरूरी है कि अल्लाह के साथ किसी और को हम शरीक नहीं ठहरा सकते। अल्लाह वहदहू ला शरीक है, अल्लाह लम यजल वला यजाल है, अल्लाह हय्युन कय्यूम है, अल्लाह को नींद नहीं आती, अल्लाह को ऊंघ नहीं आती, अल्लाह का कोई बेटा नहीं है, अल्लाह का कोई माँ बाप नहीं है, अल्लाह अल्लाह है, अल्लाह वहदहू है, उसका कोई साजी नहीं, उसका कोई शरीक नहीं। ये अकीदा हर एक को जानना जरूरी है। अगर कोई ये कोशिश करे कि देखो अल्लाह के साथ अगर हम इसकी भी पूजा कर ले, अगर इसकी भी इबादत कर ले, क्या फर्क हो जाएगा? जी हाँ, फर्क होगा, हमारा ईमान का सौदा हो जाएगा, हमारा ईमान बिगड़ जाएगा। अब इसके साथ साथ हम ये सीखे कि नमाजें कितनी हैं, नमाज में फराइज कितने हैं, गुस्ल में फराइज कितने हैं, और इसी तरह जिंदगी के गुजारने में कौन कौन सी चीजें फर्ज हैं। आपने इतना सीख लिया और कुरान पढ़ना सीख लिया, थोड़ा सा समझ लिया, ये इल्म फर्ज है, हर एक मुसलमान के लिए जरूरी है। अगर हम नमाज पढ़ रहे हो, नमाज के फराइज का इल्म ना हो, अगर हम गुसल कर रहे हो, गुसल के फराइज का इल्म ना हो, हम वजू कर रहे हैं, वजू के फराइज का इल्म ना हो, कि हमारे लिए ये जरूरी नहीं है बस थोड़ा सा चेहरे पे पानी मार लिया, हाथ सूखा हो पैर सूखा हो कोई फर्क नहीं पड़ेगा। अल्लाह तो वो है जो हम इधर गुजर करने वाला है, अल्लाह तो वो है हमें माफ करने वाला है। इसलिए इन उलूम का सीखना जरूरी नहीं है, नहीं, हमारी बच्ची के लिए भी इन उलूम का सीखना फर्ज है। अब इसके बाद कुरान मजीद की तफसीर सीखना है,
और कुरान मजीद में अदब को सीखना है और कुरान मजीद के सरफ व नहू को सीखना है और फिर हदीस, हदीस की नौ किताबें बुखारी शरीफ, मुस्लिम शरीफ, तिर्मिज़ी शरीफ, नसाई शरीफ, अबू दाऊद शरीफ, ये पूरी नौ किताबें जो सिहा सित्ता भी कहती हैं और तिसआ भी कहती हैं, ये छः किताबें और नौ किताबें, जी हाँ, इन हदीस का इल्म हासिल करना। फिर इसके बाद फ़िक्ह की जो किताबें हैं ये बड़ी मोटी मोटी किताबें, और फिर उसके बाद वरासत का इल्म है, और उसके बाद फ़न का, फ़न यानी अरबी जो फ़न है वो फ़न को सीखने का इल्म है। ये सारे उलूम सीखते हैं तो ये फ़र्ज़ किफ़ाया है, ये फ़र्ज़ किफ़ाया है। हमारी जमात में से ये पूरा आलिम बन गया, हमारे तरफ से हक अदा हो गया, अब ये हमारी जिम्मेदारी पूरी कर लेगा। जैसे मेरे नबी ने फरमाया, वमा कानल मुमिनून लियनफिरू काफा फलौला नफर मिन कुल्ली फिरकतिन मिनहुम ताइफतुन लियतफक्कहू फिद्दीन वलियुनज़िरू कौमहुम इज़ा रजऊ इलैहिम। जी हाँ, हमारे इस कौम में एक जमात का होना जरूरी है जो कुरान को सीखे, जो हदीस को सीखे, जो फिकह को सीखे, ये मुकम्मल तौर पे सीखे, ये दूसरों को सिखा दे, इतना काफ़ी हो जाएगा। हर एक को आलिम बन जाना ये ज़रूरी नहीं है, लेकिन जो फराइज का इल्म है उतना इल्म हासिल करना मर्द के लिए भी फ़र्ज है, औरत के लिए भी फ़र्ज है। अब यहाँ ये उलूम में हासिल करने के लिए, दस रस्त हासिल करने के लिए ये मदारिस का सिलसिला शुरू हुआ है, ताकि इस्लाम की बका हो सके और कुरान की हिफाजत हो सके, हदीस की हिफाजत हो सके। अब हम इनको ज़रा कम नज़र से देखें, ये मुनासिब नहीं है। आप हमारे उन बुज़ुर्गों को देखें कि क्या जज्बा था उनमें और किस तरह का वलवला था, आप जरा समझने की कोशिश करें। शायद आपने हजरत बायजीद बुस्तामी रहमतुल्लाही अलैह का नाम सुना होगा, बड़े पाए के बुजुर्ग, बचपन में ही बाप का साया उड़ गया, यतीम हो गए, माँ फिक्र करने लगी कि मेरा शौहर नहीं है और मेरे इस बच्चे का बाप नहीं है, क्या होगा। मुसल्ला बिछाया अल्लाह की बारगाह में, रोने लगी, गिड़गिड़ाने लगी, ऐ मेरे अल्लाह, ये मेरा बच्चा है, मैं इसकी फिक्र करती हूँ, इसकी दीन की भी हिफाजत हो, दुनियावी भी हिफाजत हो, ये मेरा बच्चा वली बन जाए, ये मेरा बच्चा तेरा दोस्त बन जाए, ये तुझसे ताल्लुक पैदा करने वाला बन जाए, ऐसा ऐसा पाए का बुजुर्ग बन जाए, ऐ मेरे अल्लाह इसे बना दे। अब क्या किया मालूम, किया कोई है जो मेरे बच्चे को वली बनाए, मेरे बच्चे को अल्लाह का दोस्त बनाए। मालूम हुआ तो पता चला कि एक जगह एक दर्स देते ही हजरत अब उनके पास पहुंची अपने बच्चे को लेके, कहा ये मेरा मासूम सा बच्चा है, इसके सर पे इसका बाप का साया नहीं है, मेरी जिम्मेदारी है, मैं अब आपके हवाले करना चाहती हूँ ताकि ये वली बन सके, ये अल्लाह वाला बन सके, ये अल्लाह का कुर्ब हासिल कर सके, अल्लाह का तकर्रुब हासिल कर सके, ऐसा बच्चा मेरा बन जाए, ये मेरी ख्वाहिश है। हजरत ने कहा ठीक है, हम कोशिश करेंगे कि आपके बच्चे को हम तालीम दें, सिखाएं, पढ़ाएं, काबिल बनाएं। माँ जाती हुई एक और गुजारिश कर ली, हजरत मेरी एक और गुजारिश है, मेरे बच्चे को उस वक्त तक घर न भेजना जब तक ये कामिल वली ना बन जाए। है, है, है। क्या ख्वाहिश जाहिर की माँ ने। अब वो उस उस्ताद जरा वक्त के लिए चौंक गए, देखते रह गए कि माँ की ख्वाहिश क्या है, एक तरफ ये मासूम सा बच्चा है, दूसरी तरफ ये माँ की ख्वाहिश है। कहा जाओ, कोशिश करूंगा इंशाअल्लाह वली बन के तुम्हारा बच्चा तुम्हारे पास आ जाए, इस बात की कोशिश करूंगा। चंद महीने गुजरे, माँ की याद सताने लगी, इसलिए कि मासूम से बच्चे होते हैं यहाँ हमारे पास भी दरसगाह में आके माँ बाप छोड़ जाते हैं, और मैं भी उसी दरसगाह से पढ़ के यहाँ आपके सामने इस वक्त बैठा हुआ हूँ। मुझे पता है कि माँ और बाप से जो दूरी होती है कितनी परेशानी होती है, आज भी मुझे वो वक्त याद आता है
कि जब हम हिफ्स कर रहे थे माँ बाप हमसे दूर थे जबकि बाप का साया हम पे था, लेकिन दूरी की वजह से माँ की याद आ जाती, बाप की याद आ जाती। रात की तन्हाई में कोई नहीं देखता था, कंबल ओढ़ के हम माँ की याद में रोते, बाप की याद में रोते। जी हाँ, हर एक को अपने माँ बाप के साथ इश्क होता है, मोहब्बत होती है, ताल्लुक होता है। माँ की भी याद आती है, बाप की भी याद, बहनों की भी और अपने भाइयों की भी याद आती है। लेकिन क्या करें कि इल्म हासिल करने के लिए मुजाहदा करना पड़ता है, जद्दोजहद करना पड़ता है, ऐसे ही इल्म हासिल नहीं होता। जब आप कोशिश करेंगे, अब आप मुजाहदा करेंगे, अपने आप को इन सारी मशक्क़तों के काबिल बनाएंगे, काबिल बनाएंगे, जब जाके कुछ अल्लाह अता करेंगे, सब कुछ में ही मिलने वाला है। अब माँ ने कहा, मेरे इस बच्चे को घर न भेजना जब तक कि वली न बन जाए। अब दो चार माह हो गए, बच्चे को माँ की याद सताने लगी, बाप का तो साया पहले ही से उठ चुका था। हजरत से जाके गुजारिश करने लगे, हजरत मेरी माँ बहुत याद आ रही है, अगर आप मुझे एक दिन के लिए, दो दिन के लिए रुख्सत दें तो मैं मेरी माँ की ज़ियारत करके आ जाऊँगा, मेरी माँ के साथ रह के आ जाऊँगा। लेकिन माँ ने एक वादा लिया था हजरत से। अब सोचने लगे कि क्या करूँ, ये बच्चा है, बच्चे की भी ख्वाहिश है, मैं अगर इसे धुतकारता हूँ और इसे डांटता हूँ तो बच्चे का दिल टूट जाएगा, अगर मैं इसे भेजता हूँ तो माँ से किया वादा टूट जाएगा, कैसे करूँ। तो हजरत ने फरमाया, बेटा ठीक है, काम करो, इतना सबक यानी एक हफ्ते में वो बच्चा याद करता है, वो पूरा सबक दे दिया। कहा कि अगर शाम तक ये याद करके लाके मुझे सुना दोगे तो रात मैं तुम्हें तुम्हारी माँ से मिलने के लिए रुख्सत दे देता हूँ। एक हफ्ते का सबक दिया, भेज दिया। भाई अजीज थे, माँ की तरबियत पाई थी, शुरू से माँ की आगोश में पले बड़े थे, उन्होंने माँ से सुना था जो कोई भी बात आ जाए, जितनी भी बड़ी बात आ जाए, अल्लाह की बारगाह में अगर सिद्के दिल के साथ दुआ करते हैं तो अल्लाह उस मुश्किल को हल फरमा देते। माँ से सुन लिया था, इसलिए दुआ किया पहले, अरे मेरे अल्लाह, मेरे उस्ताद ने इतना सबक दे दिया है, मेरे लिए तो ये मुश्किल नजर आ रहा है, लेकिन अगर आपने मेरे लिए आसान कर दिया तो इसे याद करना मेरे लिए आसान हो जाए। आपने याद करना शुरू किया, रात खत्म होने से पहले पहले पूरा सबक याद हो गया, एक हफ्ते का सबक याद हो गया। अभी शाम पूरी नहीं हुई, रात मुकम्मल नहीं हुई, हजरत के सामने हाजिर हो गए। हजरत ने पूछा, बेटा क्या किस्सा है। कहा, हजरत आपने जो सबक दिया था याद करके हाजिर हुआ हूँ। अरे मेरे अल्लाह। हजरत ने कहा, पूरा याद हो गया। इसलिए कि हजरत सोच रहे थे कि एक हफ्ते का सबक दिया हूँ, कहाँ से याद होगा, इसलिए उन्होंने फिर सवाल कर लिया, पूरा याद हो गया। बच्चे ने कहा, जी हाँ हजरत, पूरा याद हो गया। या मेरे अल्लाह, जैसे एक दिन का सबक पूरी तरतीब के साथ पाक व साफ सुनाया करता था, पूरे एक हफ्ते का सबक भी इसी तरह हजरत के सामने सुना था। अब हजरत ने भी वादा किया था, अगर सुना देते हो रात में भेज देता। हजरत मजबूर थे, कोशिश की थी, भेज दिया, जाओ बेटा जाओ, माँ से मिल के आ जाना, मेरा वादा मैंने पूरा किया और आपने जो मुझसे वादा किया था आपने वादा पूरा किया, जाओ जाओ मिल के आ जाओ। गए घर पे, देखा तो दरवाज़ा बंद था, दस्तक दी, माँ ने कोई आवाज़ नहीं दी, फिर पुकारा, अम्मा, कोई अंदर से आवाज़ नहीं आई। दूसरी दफे पुकारा, तीसरी दफे पुकारने के बाद अंदर से आवाज आई, कौन है मेरे इस दरवाजे पे। अब ये बड़ी मोहब्बत के साथ कहने लगा, अम्मा आपका बायजीद आया है, आपका बायजीद आया है। माँ ने बड़े ही कड़क आवाज में कहा, मैं जिस बायजीद को जानती हूँ वो पढ़ने के लिए गया है, जब तक वली बनेगा नहीं वो मेरे पास आएगा नहीं।
ये कौन बायजीद है मैं उसे जानती नहीं। मां की जब आवाज अंदर से आई समझ गए कि जब तक मैं वली न बनूं मेरी मां मुझे देखना नहीं चाहती। हां चले गए वापस, रास्ता भर रोते रहे। जी हां हम भी उस तड़प से गुजरे हैं, हम भी उस दौर से गुजरे हैं कि क्या वो दौर होता है, आंसू भर आए थे, आंख रोते रोते फूक गई थी, सूज गई थी। हजरत के पास गए, हजरत ने पूछा इतनी जल्द आ गए क्या हुआ, कोई वाकया तो पेश नहीं आया। बायजीद ने कहा हजरत मेरी माँ मुझसे वली बनने तक मिलना नहीं चाहती, इसलिए मैं वापस आ गया। बाप का साया नहीं था इसलिए हजरत ने अपने उस बायजीद को अपने गोद में ले लिया, अपने आंचल में ले लिया, सर पे हाथ फेरा, तसल्ली दी, कहा बेटा कोई बात नहीं, ये उस्ताद तेरा बाप है, तुझे तसल्ली देगा। जी हाँ असातिज़ा ऐसे हुआ करते थे, बच्चों की तरबियत इस माहौल में किया करते थे। जब जाके ये वली बनते इनकी तरबियत होती, इनके अखलाक बनते, इनके अंदर इनके दिल में अल्लाह का डर आता। ये नहीं है कि हम इन सारी चीज़ों को छोड़ दें, अगर हम ऑनलाइन तालीम हासिल कर लें सारी चीज़ें मुंतकिल हो जाएंगी, ऐसा नहीं। इसीलिए उस्ताद के सामने शेख के सामने जाना पड़ता है, उनकी तरबियत में जाना पड़ता है, सीखना पड़ता है, उनकी मजलिसों में बैठना पड़ता है, आमने सामने बैठ के जब सुनते हैं सीखते हैं तो उसकी तरबियत अलग होती है। हजरत ने उन्हें तसल्ली दी, कहा कोई बात नहीं बेटा, ये तेरा बाप है, तेरे साथ है, जब कोई भी बात पेश आ जाए तो मुझसे आके कह लेना। तरबियत की। हाँ एक बड़ा लंबा वक्त गुजर गया, तहज्जुद के वक्त से पहले एक अपने इस उस्ताद को एक ख्वाब नजर आया, कहा ये जो बायजीद तेरी आगोश में है, यहाँ जो इल्म हासिल कर रहा है, ये कामिल वली बन गया है, अब इसे भेज ताकि एक बड़ी इंसानियत को राह रास फैला सके। ख्वाब में अल्लाह रब्बे जुल जलाल ने आपकी हिदायत फरमाई तो उसी वक्त बेदार हुए, तो आया तो देखा कि बायजीद अभी ये तहज्जुद में खड़ा हुआ है। अब उस्ताद पीछे बैठ गए अपने शागिर्द का इंतजार करते हुए। इसलिए फरमाया दो रिश्ते ऐसे हैं जिसमें हसद नहीं है, एक रिश्ता उस्ताद का है कि मेरे सामने अल्लाह रब्बे जुल जलाल ने ख्वाब में इस बात का इशारा दिया कि ये कामिल वली बन गया, दिल में जरा बराबर भी हसद नहीं आया कि मेरे सामने ये मेरा शागिर्द वली बन गया, ये वली के दर्जे को पहुंच गया है, ये इल्म हासिल करने में बहुत आगे बढ़ गया है, जरा बराबर भी हसद नहीं, बोझ नहीं, दुश्मनी नहीं। कभी उस्ताद के दिल में ये जो अलिब्बा पढ़ाते हैं और उसके बाद शागिर्द बहुत ऊंचे दर्जे पे पहुंचता है, जाके मुलाकात करते हैं, गले मिलते हैं, उस्ताद के दिल से दुआ निकलती है कि मेरा शागिर्द कहाँ पहुंच गया है। ये नहीं सोचते कि मैंने पढ़ाया ये वहाँ पहुंच गया और मैं ही यहीं रह गया। और इसी तरह बाप भी अपने बच्चे के हक में कभी हसद नहीं करता, ये नहीं सोचता मैं ये छोटी तिजारत कर रहा हूँ ये मेरा बेटा पढ़ते पढ़ते कहाँ पहुँच गया है, ये कितने ऊंचे मकाम पे पहुँच गया है, बल्कि दिल से दुआ निकलती है कि देखो मेरा बेटा यहाँ पहुँच गया है, रश करता है, हसद नहीं करता। ये दो रिश्ते ऐसे हैं। हजरत बायजीद बुस्तामी रहमतुल्लाह अलैह इस दर्जे पे पहुंचने की जो इत्तिला मिली इसे पाके उनके उस्ताद के दिल में जर्रा बराबर भी हसद पैदा नहीं हुआ। गए तो देखा कि तहज्जुद में है मेरा शागिर्द, तहज्जुद के खत्म होने का इंतजार किया, कहा बेटा जिसकी खुशखबरी थी
जिसकी खुशखबरी का तुम इंतजार कर रहे थे आज दे दिए। लेकिन इससे पहले भी उस्ताद से एक दुआ की गुजारिश करने के लिए बच्चा आया कि बच्चे को पता चला था कि मेरी माई बीमार रहती है। तो हजरत से एक गुजारिश किया था कुछ साल पहले, हजरत मेरी माँ के हक में दुआ करे कि जब तक कि मैं वली न बन जाऊं और मेरी माँ मेरी जियारत न कर ले और मैं माँ की जियारत न कर लूं, मेरी माँ जिंदा रहे, इसकी दुआ फरमा। हजरत ने भी दुआ किया था। आज वो वक्त आ गया कि माँ भी बाहयात है और बेटे को भी खुशखबरी मिल गई कि जिस मकसद के लिए यहाँ आप आके दाखिला लिए थे वो मकसद पूरा हो गया। जाओ जाओ। अब्बा यजीद गए, दरवाजा खिटखिटाया, दस्तक दी, आवाज लगाई, एक ही आवाज पे माँ ने दरवाजा खोल दिया। पता था कि मेरा बच्चा आने वाला है। उन्हें भी इत्तला हो चुकी थी कि अब मेरा बच्चा उस दर्जे पे पहुंच गया है। माँ की फिक्र वो होती थी, आज माए या मेरे अल्लाह, इनकी कोई फिक्र नहीं, न बाप की कोई फिक्र। अगर हम माँ बाप मिलके अपने औलाद को नेक बनाने की फिक्र करते हैं तो जब जाके बच्चे नेक बनते हैं। अगर हम बनाने की फिक्र नहीं करते तो कहां से बनेंगे। जाके दस्तक दी, खोला, माँ अंदर से आई, फौरन बच्चे को सीने से लगा लिया, पेशानी को चूमा, उसके चेहरे को चूम लिया, कहा मेरे रब ने मेरे बच्चे की जियारत की उम्र दे दी और तौफीक दे दी। मैं जिसके लिए मुसल्ला बिछा के रोजाना दुआ करती थी, ये ऐसा ही नहीं हुआ कि बच्चा एक वली बन गया। जी हाँ, जहां बच्चा तालीम पा रहा था वहीं माँ मुसल्ले पे बैठ के अपने इस बच्चे के हक में रोजाना दुआ करती थी, तहज्जुद में उठती थी, अल्लाह के सामने बिलखती थी, ऐ मेरे अल्लाह, ये मेरा मासूम लगते जिगर, ये मेरे दिल का टुकड़ा है, मैंने इसे दूर करके ताकि ये अच्छा बा अखलाक इंसान बन जाए, इसके लिए मैंने दूर किया है। ऐ मेरे अल्लाह, इसे बना दीजिए, इसे तेरा दोस्त बना ले, तेरा वली बना ले, एक अच्छा इंसान बना दे। माँ मुसल्ला बिछा के कोई ऐसा दिन न गुजरा होगा जिस दिन माँ ने दुआ न की हो। ये माँ की पुकार थी और इधर तरफ बच्चे की ये कोशिशें थी, ये उस्ताद की कोशिशें थी। बच्चा परवरिश पा गया। तो यही है कि अगर हम अपने बच्चों को बनाने की कोशिश करते हैं और उन्हें अखलाक देने की कोशिश करते हैं तो जब जाके ये बच्चे बनते हैं। ऐसा नहीं है कि हमने छोड़ दिया, अब बच्चा गया, माँ अपने कामों में लग गई। नहीं, माँ को फिक्र थी, हमेशा बच्चे की खबर गिरी किया करती थी कि मेरा बच्चा कैसा है, मेरा बच्चा क्या कर रहा है, लेकिन दूर से देख लेती और तड़प तड़प के अपने बच्चे के हक में दुआ करती। तो माँ की दुआएं रंग लाए, बच्चा वली बन गया। कितने ऐसे लोग थे जो रास्ते से हटे हुए थे, हजरत बायजीद बुस्तामी के दस्ते मुबारक पे हाथ रख के हक के रास्ते पे आ गए। कितने लाखों लोग, जी हाँ, ये ऐसे ही नहीं बनते, इनके लिए कोशिश करनी पड़ती है। माँ की भी कोशिश हो, बाप की भी कोशिश हो। अल्लाह का शुक्र है कि जामे मस्जिद ट्रस्ट इसीलिए इस बात की कोशिश कर रहा है कि हमारी ये कौम के बच्चे ये दीनी तालीम भी हासिल करें, दुनियावी तालीम भी हासिल करें, नई तालीम हासिल करें। ये इसीलिए जामेउल उलूम, तमाम उलूम का जमा करने वाला ये मरकज है। इसीलिए अल्लाह जजाए खैर दे इसका नाम रखने वालों को, जैसे जामा मस्जिद है इसी तरह यहाँ जो मदरसा, जो यूनिवर्सिटी, इसका नाम दिया है जामेउल उलूम, तमाम उलूमों का जमा करने वाला मरकज। अल्लाह का शुक्र है, जैसे नाम है इसी तरह से काम भी है। हम यहाँ यही चाहते हैं कि बच्चा हाफिज बने, बच्चा आलिम बने,
इसके साथ साथ ये 9वीं 10वीं 11वीं 12वीं नीट सीईटी फिर उसके बाद डिग्रियां हासिल करे और ये आईएएस भी बने या आईपीएस बने या डॉक्टर बने या इंजीनियर बने या सीए बने या वकील साहब बने जो भी बने लेकिन सच्चा मुसलमान बने। ये ट्रस्ट की कोशिश है। आपने शायद सुना होगा कि ये जो फनून है ये इल्म नहीं ये फन है। ये नहीं, अल्लाह ने फरमाया वअल्लमनाहु सनअत लबूसिल लकुम लितुहसिनकुम मिन बअसिकुम फहल अंतुम शाकिरून। हजरत दाऊद अलैहि सलाम का जिक्र करते हुए जो लोहा था आपके हाथ में आता तो वो मोम बन जाता जैसे चाहते हैं उस तरह। बच्चों के हाथ में जो मोम होता है या बहुत सारी चीजें ऐसी होती हैं जो आजकल जिसे किले कहते हैं बच्चों को देते हैं तो बच्चे मुख्तलिफ शक्लें बनाते हैं। अल्लाह रब्बे जुल जलाल ने लोहे को हजरत दाऊद के हाथ में किले बना दिया। जो शक्ल ढालना चाहते हो बना लो, ये तुम्हारे लिए हमने इल्म दिया है। وَعَلَّمْنَاهُ صَنْعَةَ لَبُوسٍ لَكُمْ لِتُحْسِنَكُمْ مِنْ بَعْسِكُمْ فَهَلْ أَنْتُمْ شَاكِرُونَ। ये इल्म कहा अल्लाह ने, फन नहीं फरमाया। तो इसलिए अगर हमने बुनियादी इल्म हासिल कर लिया, बुनियादी फराइज को हमने जान लिया, अब ये डिग्रियां हासिल कर रहे हैं तो हम अपने आप को ये ना समझें कि हमने कुछ हासिल नहीं किया। जी हाँ, आज के दौर में इन उलूम का हासिल करना जरूरी है। अब आप ये ना सोचें कि जो फिका पढ़ रहे हैं, जो हदीस पढ़ रहे हैं, जो तफसीर पढ़ रहे हैं, इनकी जरूरत नहीं है। नहीं, इनकी भी जरूरत है। ये मदारिस की भी जरूरत है। इनकी कफालत की जिम्मेदारी हमारी है। इनके लिए इंतजाम करने की जिम्मेदारी हमारी है। एक तरफ ये भी चले, एक तरफ हमारा स्कूली निजाम भी चले, ताकि ये बच्चे यहाँ अखलाक के दायरे में रहकर, दीन के दायरे में रहकर, इस्लाम के दायरे में रहकर तालीम हासिल करें और ये तरक्की करें, आगे बढ़ें। यही ट्रस्ट का सबसे अहम और सबसे बड़ा मकसद है कि हमारे ये बच्चे एक तरफ हाफिज भी बन जाएं, एक तरफ आलिम बनने का अगर शौक रखते हो तो उनके लिए अलग इंतजाम। सिर्फ लड़कों के लिए नहीं, अगर हमारी बेटियां, अगर हमारी बहनें, हमारी बच्चियां हाफिज बनना चाहती हैं, ट्रस्ट ने उनके लिए इंतजाम किया। अगर इनकी शादी से पहले 2 साल का तरबियती कोर्स, ताकि वो कुरान को जरा जितना समझना हो उतना समझ लें और औरतों के जो मसाइल हैं उन मसाइल को जान लें और कैसे शौहर के साथ जिंदगी गुजर बसर करना है, कैसे अपने माँ बाप का हक अदा करना है, कैसे सास और ससुर का हक अदा करना है, दूसरे रिश्तेदारों के साथ कैसे हुकूक अदा करना है, ये ऐसे ही मालूम नहीं होगा कि चलो हम जी लेंगे जैसे भी हो, जिंदगी गुजर बसर हो जाएगी। नहीं, अम्मा आयशा ने ये सारी जिंदगी गुजार के दिखाया, अम्मा खदीजा ने बताया, अम्मा उम्मे सलमा ने बताया, अम्मा हफ्सा ने बताया और सहाबियात ने जिक्र किया उनके जरिए ये सारे उलूम। मेरे नबी ने उम्मातुल मोमिनीन की तरबियत फरमाई कि एक औरत कैसे रहना है, एक बेटी कैसे रहना है, एक बहन कैसे रहना है। हजरत शीमा आपकी रजाई बहन थी तो उनकी तरबियत फरमाई। हजरत बीबी फातिमतु जहरा आपकी बेटी थी, ज़ैनब आपकी बेटी थी, रुखैया आपकी बेटी थी तो आपने उनकी तरबियत फरमाई। बीवियां उम्मे हजरत आयशा हो, उम्मे सलमा हो, हजरत हफ्सा हो, हजरत हफ्सा जरा बहुत ज्यादा जबान उनकी चलती थी और बहुत गुस्से वाली थी और हर बात बात पे गुस्से वाली हो जाती। मेरे नबी ने उनकी कैसे तरबियत की हमारे सामने मौजूद है। अगर आपके घर में भी ऐसे हालात हों तो ऐसी सूरत में कैसे रहना है, कैसे जिंदगी गुजारना है, ये ऐसे ही नहीं सीखने की जरूरत है। हमारे ये लड़के निकाह से पहले इनको मालूम नहीं कि कैसे निकाह होगा, किन बोल के जरिए ये निकाह मुनक़िद होगा, फिर निकाह के बाद शौहर की क्या जिम्मेदारी होती है, अगर औलाद हो तो औलाद के सिलसिले में इसका क्या हक है, ये सारी चीजों से बेखबर रहता है। अब यूं हुआ कि कार ले लिया, बैठ गया, चलाना शुरू कर दिया तो क्या होगा,
कार चलेगी, क्या कहेंगे आप सब? अरे जाएंगे सीधा आईसी डैश मारेगा, ना ये रहेगा ना कार रहेगी। अभी हम निकाह करते हैं, निकाह से पहले हम जानने के लिए तैयार नहीं। आपकी मस्जिद के इमाम साहब हैं या आपके या कोई मुदर्रिस हो, उनकी खिदमत में पहुंचे कि मेरा निकाह होने वाला है, जरा आप मुझे जिक्र करें कि क्या मेरी जिम्मेदारियां हैं। ये सीखने की जरूरत है, समझने की जरूरत है। तो ये हमारे यहाँ स्कूल का भी निज़ाम है, नर्सरी से लेके बीसीए भी काम तक, सेकेंड पीयूसी के लिए लड़कियों के लिए अलग इंतज़ाम। अल्लाह का शुक्र है ट्रस्ट ने इस मर्तबा लड़कों के लिए भी बन्नी गुप्पा में हमारे यहाँ इंतज़ाम शुरू हो चुका है। अगर लड़के फर्स्ट पीयूसी में दाखिला लेना चाहते हैं, आए दाखिला लें। और अगर बच्चे एसएसएलसी पास कर चुके हैं या पीयूसी में फेल हो चुके हैं, एसएसएलसी फेल हो चुके हैं, एनसीपीयूएल, तो इसके जरिए इनको कंप्यूटर कोर्स देने का इंतजाम किया है मजलिस मिलिया इस्लामिया के जरिए। या ये है कि अगर वो कुछ इल्म हासिल कर ले और हलाल रोजगार पाने के लिए उनके रास्ते आसान हो जाए, उनके लिए मौके मिल जाए, उसका इंतजाम यहाँ है। ये सारा इंतजाम क्यों किया है ट्रस्ट ने, मजलिस मिलिया इस्लामिया ने या सेंट्रल मुस्लिम एसोसिएशन ने, अल-अमीन ने, ये सारे जो इदारे हैं क्यों? ये जामा मस्जिद एक तहरीक बनी है। जामा मस्जिद ये चाहती है कि एक तहरीक हो कि हमारा हर बच्चा तालीम याफ्ता बन जाए, कोई ऐसा बच्चा हमारी इस कौम में ना हो कि उसके लिए तालीम के मौके नहीं है, उसके लिए इल्म हासिल करने के मौके नहीं है। जी हाँ, मौका है। भूखा रहे, प्यासा रहे, जरा कोशिश करें। अब हम ये ऐलान करते हैं कि भाई तालीम हासिल करें तो बच्चे की फीस की भी जरूरत नहीं है। अल्लाह के कहते हैं हजरत दाखिला ले लो, भाई फीस नहीं हजरत, इसका पूरा इंतजाम आप कर लो। सेक्रेटरी साहब के पास आके कहते हैं एक रुपया भी फीस नहीं दे सकेंगे आप, बराबर दूसरे काम चलते रहते हैं। हाँ बिल्कुल यतीम है, आप अगर गवाही देते हैं कि ये यतीम बच्चा है, इसका कोई नहीं है, इंशाअल्लाह जामिया मस्जिद ट्रस्ट इसकी कफालत लेने के लिए तैयार है। अगर बिल्कुल बिल्कुल गुर्बत और इफलास की जिंदगी गुजर बसर कर रहा है तो जामिया मस्जिद ट्रस्ट आपके सामने ये ऐलान करेगा कि इतने बच्चे हैं, आप इनकी जिम्मेदारी उठाएं। अल्लाह का शुक्र है कि ये हमारे अतराफ व अकनाफ में जो मेरे भाई दुकान चलाते हैं, तिजारत चला रहे हैं, मुझसे आके उन्होंने कहा है कि ऐसे बच्चे अगर हो तो उनकी जिम्मेदारी हम लेने के लिए तैयार हैं। ऐसे इदारे हैं हमारे, ऐसे ऑर्गेनाइजेशन बने हैं जो जिम्मेदारी उठाने के लिए तैयार हैं। मैं बस मैं आपसे ये गुजारिश करना चाहूँगा, धोखा हरगिज ना दें, गलत न बोलें, झूठ न बोलें, ताकि जो मुस्तहक है वो महरूम न रह जाए। आजकल जो मुस्तहक है वो महरूम रह जाता है, जो जरा अपने चेहरे को झूठ मूठ का बना के लाके पेश कर देते हैं वो कामयाब हो जाते हैं। अल्लाह हमारी कौम की हिफाजत फरमाए। ट्रस्ट ये चाहता है कि एक तहरीक हो, सिर्फ जामे मस्जिद के अंदर नहीं, जो बड़ी मस्जिदें हैं मोहल्ले की वहाँ इस तरह का निज़ाम बने, हमारा हर बच्चा तालीम याफ्ता हो जाए। यही हमारी नीयत, यही हमारा मकसद है। अल्लाह करे कि हमारी इन कोशिशों में हम में से हर एक को कामयाबी अता फरमाए। आप भी अपनी बेटियों को भी पढ़ाएं, और यहाँ फर्स्ट पीयूसी सेकेंड पीयूसी का भी निज़ाम है, बीसीए बी काम का भी निज़ाम है, और नर्सरी से लेके दसवीं जमात का एक अलग निज़ाम है, और ऐसे ही लड़कों के लिए जो हाफिज़ बन गए उनके लिए अलग निज़ाम, अगर हाफिज़ नहीं बने तो उनके लिए रिहाइश के साथ, या नहीं है तो यहाँ स्कूल के लिए ये पूरा निज़ाम सिर्फ कौम के लिए बनाया गया है। इससे याद रखें, ट्रस्ट के किसी फर्द के लिए कोई एक रुपये का नफ़ा भी नहीं जाएगा। ये कोई नफ़ा पाने का इदारा नहीं है, ये खिदमत करने का इदारा है। इसलिए न सेक्रेटरी की कोई तनख्वाह है, न सदर की कोई तनख्वाह है, न किसी ओहदेदार की कोई तनख्वाह है। अगर यहाँ काम करना हो तो खिदमत खल्क के जज्बे से आए और खिदमत करें। इसीलिए ये सारा निज़ाम ये नफ़ा हासिल करने का इदारा नहीं है। इसलिए आपसे मेरी अदबन गुजारिश है
कि आप भी इस तहरीक से जुड़े, आप भी हमारा ताउन करें, साथ दें। जब कभी भी आपके मशवरे अच्छे हों तो आके मुझसे जिक्र करें, हम आपके मशवरों को अहलन व सालन मरहबा कहते हैं, हम उसे इज्जत की निगाह से देखते हैं। अल्लाह करे कि अल्लाह रब्बे जुलजलाल हमारी इन कोशिशों को, काविशों को शर्फ कबूलियत अता फरमाए। माशाल्लाह हर जुमा बंद मुठ्ठियाँ हमारी इन चादरों में डाल के जाते हैं। अल्लाह हमारे इन भाइयों के देने को बेइंतहा कबूल फरमाए। बड़ी मोहब्बत से और बड़े खलूस के साथ, बड़े जज्बे के साथ ला के हमारी इन चादरों में डाल के जाते हैं। न मैं देखता हूँ, न कोई और देखने वाला बराबर देख रहा है, लिखने वाले बराबर लिख रहे हैं। अल्लाह हमारे इन डालने वालों को, देने वालों को बेइंतहा कबूल फरमा कर हमारी औलाद व आफाक की हिफाजत फरमाए। जो बीमार हैं उन्हें शिफा अता फरमाए, जो परेशान हाल हैं उनकी परेशानियों को दूर फरमाए, जो कर्ज में मुब्तला हैं उनके कर्ज की अदायगी की शक्लें और सूरतें पैदा फरमाए। जो मरहूमीन दुनिया से रुखसत हो चुके हैं, तमाम मरहूमीन की भरपूर मगफिरत फरमाए। आमीन। वाखिरु दावाना अलहम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन।